नमस्कार। मैं विवेक कविश्वर। नहीं जानता आपसे मिला हूं या नहीं, मगर आपसे परिचित जरूर हूं। किसी न किसी रूप में, किसी न किसी माध्यम से जुड़ा हुआ हूं। अब चाहे वो व्हाट्सएप हो, मैसेंजर हो, फेसबुक हो या फिर आमने सामने की मुलाकात। लेकिन आज सोचा कुछ भी शुरू करने से पहले आपको अपना परिचय दे दूं। सोनिया जी जुड़ गई हैं। नमस्कार सोनिया जी। एक नज्म पेश कर रहा हूं अपनी, उसी में मेरा परिचय भी है। राज अरोड़ा जी नमस्कार। नज्म पेश है। अपनी आवाज अपनी हरकतों को बेचता हूं। अपनी आवाज अपनी हरकतों को बेचता हूं। जी, मैं मस्खरा हूं, लोगों को हंसी बेचता हूं। अपनी आवाज अपनी हरकतों को बेचता हूं। जी, मैं मस्खरा हूं, लोगों को हंसी बेचता हूं। अब देखिए कितना वास्तविक शेर है ये। मैं एक रंगमंचीय कलाकार हूं और दिल्ली रंगमंच से पिछले 40 वर्ष से जुड़ा हुआ हूं। मैं नाटकों में काम करता हूं और इसीलिए मैं कहता हूं कि मैं अपनी हरकतें बेचता हूं, अपनी आवाज़ बेचता हूं। मैं एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हूं। कई जगह अपनी आवाज़ देता हूं, रेडियो नाटकों में या कमर्शियल्स में, टीवी के लिए डब करता हूं। इसीलिए मैं कहता हूं कि मैं अपनी आवाज़ बेचता हूं। अपनी आवाज़ अपनी हरकतों को बेचता हूं। जी, मैं मस्खरा हूं, लोगों को हंसी बेचता हूं। हवा में उछाल देता हूं अक्सर कुछ ख्यालों को। अब एक शायर भी हूं, कवि भी हूं। हवा में उछाल देता हूं अक्सर कुछ ख्यालों को। लूटने वालों को पल भर का सुकून देता हूं। लूटने वालों को अर्थात मुझे पढ़ने वालों को। सिंह साहब नमस्कार। मिश्रा जी स्वागत है। हवा में उछाल देता हूं अक्सर कुछ ख्यालों को। लूटने वालों को पल भर का सुकून देता हूं। अक्सर बहारें गुजर जाती हैं मेरे दूर से। अक्सर बहारें गुजर जाती हैं मेरे दूर से। मैं गुजरती बहारों की आहटों को बेचता हूं। अक्सर बहारें गुजर जाती हैं मेरे दूर से। मैं गुजरती बहारों की आहटों को बेचता हूं। गुलशन और फूल जो देखे हैं फकत ख्वाबों में। गुलशन और फूल जो देखे हैं फकत ख्वाबों में। उस केवड़ा व खस की खुशबुओं को बेचता हूं। सदानंद जी जुड़े हैं, नमस्कार। गुलशन और फूल जो देखे हैं फकत ख्वाबों में। उस केवड़ा व खस की खुशबुओं को बेचता हूं। वो कुछ बच्चे जिन्हें मैं गोद में बिठा न सका। वो कुछ बच्चे जिन्हें मैं गोद में बिठा न सका। उनको छूता हूं और किलकारियों को बेचता हूं। वो कुछ बच्चे जिन्हें मैं गोद में उठा न सका। उनको छूता हूं और किलकारियों को बेचता हूं। कुछ सपनों को तोड़ लाता हूं ऊंची फुनगियों से। देवदार की ऊंची फुनगी पर लटके हुए कुछ सपने। कुछ सपनों को तोड़ लाता हूं ऊंची फुनगियों से। उनके गुब्बारे बनाकर मैं बच्चों को बेचता हूं। कुछ सपनों को तोड़ लाता हूं ऊंची फुनगियों से। मैं उनके सपने बनाकर बच्चों को बेचता हूं। अपनी आवाज़ अपनी हरकतों को बेचता हूं। जी, मैं मस्खरा हूं,
लोगों को हंसी बेचता हूं, यही मेरा परिचय है। लगभग 45 वर्ष से लिख रहा हूं और साहित्य की लगभग हर विधा में लिखता हूं। 10 एकल पुस्तकें और लगभग इतनी साझा पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं। कविताएं, गीत, दोहे, नज्म, नाटक, उपन्यास। लेकिन मेरा मन सिर्फ काव्य में ही रमता है। आज सोनिया जी के सौजन्य से आपसे जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। धन्यवाद सोनिया जी। श्वेता भी जुड़ गई हैं हमसे। आहा, मैजिक मैन भी हैं, प्रणाम। धन्यवाद सोनिया जी। और साथ ही साथ मैं आभारी हूं यत्र तत्र सर्वत्र पटल का और द मैजिक मैन चंद्रा साहब का, जिन्होंने मुझे जुड़ने का अवसर दिया। इनसे जब बात हुई मेरी तो मैंने जाना ये सिर्फ नाम से ही नहीं, वास्तव में मैजिक मैन है। सादर आभार चंद्रा जी। मैंने आपसे कहा कि मेरा मन काव्य में ही रमता है, तो आज आपसे जुड़ने का माध्यम है गीत, कविता, दोहे और नज्म। अब लेखन विधा कोई भी हो, हैं तो सब कवि या शायर के सपने ही। अब उन सपनों में बेशक खुशी हो, दर्द हो, प्यार हो, वियोग हो, क्या फर्क पड़ता है? ख्वाब तो ख्वाब ही है। लेकिन प्रेम का अपना ही आनंद है, अपना ही सौंदर्य है। यूं तो काव्य के सभी रस सौंदर्य से भरपूर हैं, मगर श्रृंगार रस का अपना ही सौंदर्य है। और मैं हूं भी सौंदर्य प्रेमी, अर्थात श्रृंगार रस का प्रेमी। श्रृंगार रस अर्थात प्रणय भाव। तो देखिए, श्रृंगार की नजाकत देखिए। रंगत अनारी तेरी, जया श्रीवास्तव जुड़ गई है, नमस्कार। रंगत अनारी तेरी ओ चमेली नार, रंगत अनारी तेरी ओ चमेली नार, हाथ धर ले हम करेंगे घाटियों को पार। प्रेम की बात चल रही है। रंगत अनारी तेरी ओ चमेली नार, हाथ धर ले हम करेंगे घाटियों को पार। देवदारी झाड़ होंगे चिनारों के रंग, देवदारी झाड़ होंगे चिनारों के रंग, अंग अंग लुटाएगा आसवों का संग। देवदारी झाड़ होंगे चिनारों के रंग, अंग अंग लुटाएगा आसवों का संग। नयन सुधियां मूंद कर वो गांव ढूंढेंगे, अभी तो बंजारे हैं। नयन सुधियां मूंद कर वो गांव ढूंढेंगे, जहां की पगडंडियों पर स्पर्श झूलेंगे। फिर याद दिला दूं, बात हो रही है प्रणय की। नयन सुधियां मूंद कर वो गांव ढूंढेंगे, जहां की पगडंडियों पर स्पर्श झूलेंगे। झील होगी तृप्ति की, झील होगी तृप्ति की अंजुरी एहसास। झील होगी तृप्ति की अंजुरी एहसास, उतर आओगी बने श्वास में निश्वास। झील होगी तृप्ति की अंजुरी एहसास, उतर आओगी बने श्वास में निश्वास। रंगत अनारी तेरी ओ चमेली नार, हाथ धर ले हम करेंगे घाटियों को पार। ये है श्रृंगार की नजाकत और ये है श्रृंगार की खासियत, सुंदरता, खूबी। श्रृंगार रस का कवि सारी उम्र भर प्रेम रस में ही डूबा रहता है। जी, न जाने वो किस किस से प्रेम करता है। जाहिर है उस प्रेम में कुछ सुंदरियां भी होंगी, अवश्य होंगी, लेकिन हर प्रेम वास्तव में नहीं होता। बहुत से प्रेम काल्पनिक भी होते हैं, मानसिक भी होते हैं, संवेदनात्मक भी होते हैं। श्रृंगार रस के कवियों का भी असली जीवन में एक ही प्रेम होता है। विश्वास कीजिए मुझ पर, एक ही प्रेम होता है। मेरा तो एक ही है, लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि कल्पना के विश्व में उनके अगणित प्रेम होते हैं। नरोत्तम जी, स्वागत है आपका। कल्पना के विश्व में उनके अगणित प्रेम होते हैं। अब एक ऐसे ही श्रृंगार रस के कवि की आत्म स्वीकृति सुनिए, जिसने जीवन के हर मोड़ पे
प्रेम जिया है। वो कहता है, किससे मैंने प्रेम किया था, किससे मैंने प्रेम किया था, अरे किस किस ने मुझको चाहा था। किससे मैंने प्रेम किया था, ये सारी बातें वो सोच रहा है जिंदगी के एक सुनहरे मोड़ पर बैठकर। और सुनहरा मोड़ होता है जिंदगी की आखिरी तरफ। किससे मैंने प्रेम किया था, किस किस ने मुझको चाहा था, आज गणित ये लेकर बैठा, ना कुछ खोया ना पाया था। किससे मैंने प्रेम किया था, किस किस ने मुझको चाहा था, आज गणित ये लेकर बैठा, ना कुछ खोया ना पाया था। कौन मुझे थी लगी चांदनी कौन मुझे थी लगी चांदनी, किसने मुझको चांद कहा था। उस टाइम अलग चांद था, अब अलग चांद है। कौन मुझे थी लगी चांदनी, किसने मुझको चांद कहा था, चेहरा किसका संगमरमरी, किसके अधर अनार खिला था। कौन मुझे थी लगी चांदनी, किसने मुझको चांद कहा था, चेहरा किसका संगमरमरी, किसके अधर अनार खिला था। अरे किसको मेरा लिखना भाया, राज की बात है। किसको मेरा लिखना भाया, मेरा बोलना किसे सुहाया। पुष्पा जी नमस्कार। किसको मेरा लिखना भाया, मेरा बोलना किसे सुहाया। किसने मेरा हाथ धरा था, कौन देख मुझको शर्माया। किसको मेरा लिखना भाया, मेरा बोलना किसे सुहाया, किसने मेरा हाथ धरा था, कौन देख मुझको शर्माया। मैंने किसकी राह तकी थी, मैंने किसकी राह तकी थी, किसको मेरा आना भाया। मैंने किसकी राह तकी थी, किसको मेरा आना भाया, जाते जाते मुड़ मुड़ कर भी किसने मुझको हाथ हिलाया। मैंने किसकी राह तकी थी, किसको मेरा आना भाया, जाते जाते मुड़ मुड़ कर भी किसने मुझको हाथ हिलाया। किसको मैंने प्रेम लिखा था। पुष्पा जी को पसंद आ रहा है। ब्रिजेश जी फूल दे रहे हैं, स्वागत है आपका, शुक्रिया चंद्रा साहब। किसको मैंने प्रेम लिखा था, किसने चुंबन चिन्ह सजाया। किसको मैंने प्रेम लिखा था, किसने चुंबन चिन्ह सजाया, कौन दूर से देखा करती, किसने मुझको गले लगाया। किसको मैंने प्रेम लिखा था, किसने चुंबन चिन्ह सजाया, कौन दूर से देखा करती, किसने मुझको गले लगाया। लगी मुझे रंभासी कोई, लगी मुझे रंभासी कोई, कभी उर्वशी ने बहकाया। सदानंद जी को कल्पना की पराकाष्ठा लग रही है, शुक्रिया। चंद्रा साहब को बेहद खूबसूरत लग रही हैं, स्वागत है आपका। लगी मुझे रंभासी कोई, कभी उर्वशी ने बहकाया। अरे लगी मुझे रंभासी कोई, कभी उर्वशी ने बहकाया, कभी सामने वाली छत से किसी षोडशी ने उलझाया। लगी मुझे रंभासी कोई, कभी उर्वशी ने बहकाया, तो कभी सामने वाली छत से किसी षोडशी ने उलझाया। रहा डूबता प्रणय रंग में, रहा डूबता प्रणय रंग में, तरुणाई को भरपूर जिया। रहा डूबता प्रणय रंग में, तरुणाई को भरपूर जिया। हर दिन नया काव्य जागा था, मैंने ब्रज श्रृंगार किया। डॉक्टर विजय पंडित जय हो। रहा डूबता प्रणय रंग में, तरुणाई को भरपूर जिया। हर दिन नया काव्य जागा था, मैंने बस श्रृंगार किया। कभी लगी मुझे रंभासी कोई, कभी उर्वशी ने बहकाया, तभी कभी सामने वाली छत से किसी षोडशी ने ललचाया। कौन मुझे थी लगी चांदनी, किसको मैंने चांद कहा था, चेहरा किसका संगमरमरी, किसके अधर अनार खिला था। आज गणित ये लेकर बैठा, ना कुछ खोया ना पाया था। प्रणय रस, श्रृंगार। वैसे तो कवि का सारा विश्व ही कल्पनामय होता है, वो सिर्फ कल्पना में जीता है। कहते हैं ना,
जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। कवि के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। सो कवि का सारा विश्व ही कल्पनामय है, लेकिन श्रृंगार रस की कल्पनाएं भी विचित्र होती हैं। एक नमूना पेश है, देखिए। एक कटोरा चांदनी भर पी लिया मैंने, एक कटोरा चांदनी भर पी लिया मैंने, भूला अनोखा स्वाद फिर से जी लिया मैंने। एक कटोरा चांदनी भर पी लिया मैंने, भूला अनोखा स्वाद फिर से जी लिया मैंने। स्वप्न सतरंगी मेरे पलक पे उतरे, स्वप्न सतरंगी मेरे पलक पे उतरे, भावना का एक गलीचा सी लिया मैंने। स्वप्न सतरंगी मेरी पलक पे उतरे, भावना का एक गलीचा सी लिया मैंने। थी राह दुर्गम सावनी और ढाल फिसलन की, यौवन का रास्ता है, प्रणय की राह पे मनुष्य चल रहा है। नरोत्तम जी कह रहे हैं कि ऐसे लगता है सभी चित्र हमारे सामने उपस्थित हो रहे हैं। अगर ये असल में हो रहे हैं तो सच मैं बहुत भाग्यशाली हूं। थी राह दुर्गम सावनी ढाल फिसलन की, महकते से गांव को चुन ही लिया मैंने। थी राह दुर्गम सावनी ढाल फिसलन की, महकते से गांव को चुन ही लिया मैंने। आहा, विद्या जी जुड़ी हैं। विद्या जी नमस्कार। जिस खेल में थकना मना मैं वहां उतरा, श्रृंगार का खेल, प्रणय की राह। थी राह दुर्गम सावनी ढाल फिसलन की, महकते से गांव को चुन लिया मैंने। जिस खेल में थकना मना है मैं वहां उतरा, जीतने को बिन थकन के भी लिया मैंने। जिस खेल में थकना मना मैं वहां उतरा, जीतने को बिन थकन के ही लिया मैंने। अरे एक कटोरा चांदनी भर पी लिया मैंने, भूला अनोखा स्वाद फिर से जी लिया मैंने। ये है प्रणय, ये है श्रृंगार, और ये है प्रणय का वो उच्च बिंदु जब मनुष्य उससे मिल जाता है। अब इसी श्रृंगार रस को देखिए, लेकिन एक नज्म में, उर्दू में। और उर्दू तो है ही मोहब्बत की जुबान। क्या कहते हैं आप? असल में नज़में और गज़लें बनी ही थी मोहब्बत के बयां के लिए, फिर उन्होंने अलग अलग रूप ले लिए। तो आइए हम भी कुछ खूबसूरती का बयां करें। एक नज़्म में, तुझको देखा तो ये ख्याल आया, तुझको देखा तो ये ख्याल आया, तस्वीरें बुत देखी थी यही ख्वाबों में। तुझको देखा तो ये ख्याल आया, तस्वीरें बुत देखी थी यही ख्वाबों में। 14वीं की रात में खिलता गुलाब, तुझको देखा तो ये ख्याल आया, तस्वीरें बुत देखी थी यही ख्वाबों में। 14वीं की रात में खिलता गुलाब, अरे महकती रात उतरी थी यही ख्वाबों में। देखिए, ख्वाबों में रात उतर रही है। रातों में तो ख्वाब आते ही हैं, लेकिन ख्वाबों में रात उतर रही है। 14वीं की रात में खिलता गुलाब, महकी रात उतरी थी यही ख्वाबों में। और होठों से टपकती हुई शीरी लज्जत, शीरी मतलब मीठी, होठों से टपकती हुई शीरी लज्जत, स्वाद चखे थे रात यही ख्वाबों में। होठों से टपकती हुई शीरी लज्जत, स्वाद चखे थे रात यही ख्वाबों में। अब अपने तसव्वुर में लाइए इसको। हूर का निकलना नहा के झरने से, हूर का निकलना नहा के झरने से, अरे जिंदा शराब उतरी थी यही ख्वाबों में। वो हिंदी में कहते हैं ना, सद्य स्नाता, मतलब जो सुंदरी अभी अभी नहाकर आई हो, उसका रूप ही अलग होता है।
हूर का निकलना नहा के झरने से, जिंदा शराब उतरी थी यही ख्वाबों में। और दो हाथ उठाकर भरी जो अंगड़ाई, दो हाथ उठाकर भरी जो अंगड़ाई, एक आग सी जली थी मेरे ख्वाबों में। हूर का निकलना नहा के झरने से, जिंदा शराब उतरी थी यही ख्वाबों में। तुझको देखा तो ये ख्याल आया, तस्वीर बुद्ध देखी थी यही ख्वाबों में। नरोत्तम जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपको ये काबिल तारीफ लग रहा है। सोनिया जी को महकती रात और ख्वाबों में रात बहुत पसंद आई। धन्यवाद। होठों से टपकती हुई शीरी लज्जत, स्वाद चखे थे यही ख्वाबों में। यही कल्पना है, यही कल्पना की खूबसूरती है, और यही कल्पना की सबसे बड़ी खासियत है, सबसे बड़ी शक्ति है कि कुछ ना होते हुए भी वो सब देख लेती है, सब चख लेती है, सब अनुभव कर लेती है। हूर का निकलना नहा के झरने से, जिंदा शराब उतरी थी यही ख्वाबों में। अब देखिए, बिना विरह के श्रृंगार पूर्ण हो ही नहीं सकता। जब तक प्यार में जुदाई ना हो, विरह ना हो, बिछो ना हो, वो पूरा नहीं होता। कविता और दर्द का एक नाता है, वैसे ही मिलन और जुदाई का भी एक रिश्ता है। मैं जो पेश करने जा रहा हूं, ये साधारण विरह नहीं है, ये आपका और हमारा विरह नहीं है। ये विरह है राधा और कान्हा का, उस अलौकिक प्रेम का जो सबके लिए एक मिसाल बनकर रह गया है। तो विरही राधा क्या कहती है कान्हा से? मोर पंख को लिए हाथ में बाट निहारूं तेरी, मोर पंख को लिए हाथ में बाट निहारूं तेरी, अरे मेरे कान्हा अब तो आजा हुई बांवरी तेरी। मोर पंख को लिए हाथ में बाट निहारूं तेरी, मेरे कान्हा अब तो आजा हुई बांवरी तेरी। देख राह पर बैठी कब से आस लिए आंखों में, देख राह पर बैठी कब से आस लिए आंखों में। सब सिंगार धरा आले में, धुली मेरी पांखों में, धूल भरी पांखों में। देख राह पर बैठी कब से आस लिए आंखों में, सब सिंगार धरा आले में, धूल भरी पांखों में। नहीं जानती क्या पहना है, प्रेम की पराकाष्ठा, जुदाई की पराकाष्ठा। नहीं जानती क्या पहना है, क्या ओढ़ा है मैंने, नहीं जानती क्या पहना है, क्या ओढ़ा है मैंने। चली सुथरी राह भले ही पाया गड्ढा मैंने, चली सुथरी राह भले ही पाया गड्ढा मैंने। देख राह पर बैठी कब से आस लिए आंखों में, सब सिंगार धरा आले में, धूल भरी पांखों में। नहीं जानती क्या पहना है, क्या ओढ़ा है मैंने, चली सुथरी राह भले ही पाया गड्ढा मैंने। अरे शब्द होंठ पर पपड़ाए हैं, बन बैठे हैं घाव, शब्द होंठ पर पपड़ाए हैं, बन बैठे हैं घाव। चलती जैसे जलती जैसे मरुथल बैठी चाहूं तेरी छांव। शब्द होंठ पर पपड़ाए हैं, बन बैठे हैं घाव। जलती जैसे मरुथल बैठी चाहूं तेरी छांव। घड़ा भर गया है बिछोह का, अब बर्दाश्त नहीं होता कान्हा। घड़ा भर गया है बिछोह का, अब तब ये टूटेगा। घड़ा भर गया है बिछोह का, अब तब ये टूटेगा। और अगर ये टूट गया तो साथ अपना रूठेगा। देखिए, राधा का प्यार, राधा का अधिकार, राधा का समर्पण, वो कान्हा को धमकी दे रही है। शब्द होंठ पर पपड़ाए हैं, बन बैठे हैं घाव। जलती जैसे मरुथल बैठी चाहूं तेरी छांव। घड़ा भर गया है बिछोह का, अब तब ये टूटेगा। और अगर ये टूट गया तो साथ अपना रूठेगा। किस खूबसूरती से राधा ने कान्हा को उलाहना भी दिया, शिकायत भी की, प्यार भी जताया, समर्पण भी दिखाया। अब इसी रस में चलते हुए
कुछ दोहे पेश करता हूं। प्रणय के, परिणय के, दर्शन के, सबके मिश्रित दोहे हैं। देखिए, दुल्हन है, श्रृंगार हो चुका है, ससुराल आ चुकी है, लेकिन माथे बिंदी हरी चूड़ियां मांग भरे सिंदूर। माथे बिंदी हरी चूड़ियां मांग भरे सिंदूर, रचा महावर पांव में फिर निर्मोही क्यों दूर। जिसके लिए सब किया वही दूर। माथे बिंदी हरी चूड़ियां मांग भरे सिंदूर, रचा महावर पांव में फिर निर्मोही क्यों दूर। नीले पीले लाल हरे रंग लिए सब ओढ़। दुल्हन का श्रृंगार है। नीले पीले लाल हरे रंग लिए सब ओढ़, जाने पी को क्या भाए चहूं ओर की दौड़। जो भी उसे भाता है वो मुझ में होना चाहिए, नवविवाहिता का बहुत बड़ा सपना है। नीले पीले लाल हरे रंग लिए सब ओढ़, जाने पी को क्या भाए चहूं ओर की दौड़। और जागी अखियां रात भर, जागी अखियां रात भर सपनों से था बैर। अरे सपने तो तब आएंगे ना जब नींद आएगी। जागी अखियां रात भर सपनों से था बैर, अंधेरों ने खेल रचाया पिया करे अब खैर। जागी अखियां रात भर सपनों से था बैर, अंधेरों ने खेल रचाया पिया करे अब खैर। डोली चढ़कर मैं चली, नववधु कह रही है, डोली चढ़कर मैं चली पगडंडी अनजान। कुछ नहीं पता आगे क्या है। डोली चढ़कर मैं चली, सदानंद जी कह रहे हैं वाह वाह क्या बात है। खुद अच्छे रचनाकार हैं सदानंद जी, उनका ये कहना बहुत बड़ी चीज़ है मेरे लिए। चंद्रा जी को माथे बिंदी हरी चूड़ियाँ बहुत भाया, बात ही बहुत खूबसूरत है, शुक्रिया चंद्रा जी। जागी अखियां रात भर सपनों से था बैर, अंधेरों ने खेल रचाया पिया करे अब खैर। डोली चढ़कर मैं चली पगडंडी अनजान, डोली चढ़कर मैं चली पगडंडी अनजान। अरे चली कहारों के कांधे पिया बसे हैं प्राण। भले मैं कहारों के कांधे पर हूं, भले मुझे कहार ले जा रहे हों, लेकिन यहां पिया हैं, मेरे प्राण पिया हैं, मेरे श्वास में, स्पंदन में, मेरे हर चीज में पिया हैं। डोली चढ़कर मैं चली पगडंडी अनजान, चली कहारों के कांधे पिया बसे हैं प्राण। धन्यवाद सोनिया जी, आपको शानदार लग रहा है, बहुत बहुत आभार। अब आप पहुंची ससुराल में, आप पहुंची ससुराल में नए निराले ढंग। मायका और ससुराल सब कुछ अलग। आप पहुंची ससुराल में नए निराले ढंग, लेकिन कैसे तोड़ सकूं मैं नैहर के संबंध। आप पहुंची ससुराल में नए निराले ढंग, लेकिन कैसे तोड़ सकूं मैं नैहर के बंध। ये उम्मीद करना कि अब तुम ससुराल की हो गई हो, दूसरे कुल की हो गई, अब तुम्हारा पुराने माँ बाप से, उस घर से कोई रिश्ता नहीं है, बिल्कुल बेमानी है। कैसे तोड़ सकूं मैं नैहर के बंध। जी नरोत्तम जी, जब तक आप यहां मौजूद हैं महफिल ऐसे ही चलती रहेगी, शुक्रिया। आखिरी दोहा है, बहुत खूबसूरत है। भोर हुए तक जागना, जी भोर हुए तक जागना, वो संध्या तक खोज। भोर हुए तक जागना, वो संध्या तक खोज। सांसों में बौरा उठा फिर बिछोह का बोझ। भोर हुए तक जागना, वो संध्या तक खोज। सांसों में बौरा उठा फिर बिछोह का बोझ। डोली चढ़कर मैं चली पगडंडी अनजान, चली कहारों के कांधे पिया बसे हैं प्राण। जागी अखियां रात भर सपनों से था बैर, अंधेरों ने खेल रचाया पिया करे अब खैर। अब एक ऐसी रचना, एक अद्भुत सी रचना है जिसमें विरह भी है,
लेकिन एक प्रश्न भी है, एक सलाह भी है और एक स्वयं को ही समझाई हुई बात भी है। ये एक असली घटना पर लिखी गई है, किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से दी गई सलाह है, सिर्फ कल्पना नहीं है। धन्यवाद चंद्रा जी, दोहे आपको पसंद आए, मेरा सौभाग्य। रचना ऐसी चलती है, तुम शांत खड़ी गंगा तट पर लहरों में ऐसी उलझी हो। एक प्रेमिका, एक लड़की किसी से प्रेम करती है, लेकिन अनेक प्रश्न उठा दिए हैं समाज ने, अनेक प्रश्न उठा दिए हैं धर्म के ठेकेदारों ने, अनेक प्रश्न उठा दिए हैं उसके अपने परिवार वालों ने, और अनेक प्रश्न उठा दिए हैं उसके अपने अंतस ने। धन्यवाद सदानंद जी, आपको दोहे पसंद आए। तुम शांत खड़ी गंगा के तट पर लहरों में ऐसी उलझी हो, क्या है अनुचित और उचित इन्हीं भ्रमों से जकड़ी हो। तुम शांत खड़ी गंगा तट पर लहरों में ऐसी उलझी हो, क्या है अनुचित और उचित इन्हीं भ्रमों में जकड़ी हो। कुछ मुझसी ही बौराई हो, इन्हीं भ्रमों से जकड़ी हो, कुछ मुझसी ही बौराई हो। पाप पुण्य की व्याख्या पाप पुण्य की व्याख्या जब पंडित ही कोई ना कर पाया। पाप पुण्य की व्याख्या जब पंडित ही कोई ना कर पाए, तुम क्यों कर इस दलदल की गहराई में धंसती जाती हो। पाप पुण्य की व्याख्या जब पंडित ही कोई ना कर पाए, तुम क्यों कर इस दलदल की गहराई में धंसती जाती हो। रोने को आंखें हैं व्याकुल, विरोधाभास देखिए, रोने को आंखें हैं व्याकुल, होठों से हंसती जाती हो। रोने को आंखें हैं व्याकुल, होठों से हंसती जाती हो, कुछ मुझसी ही बौराई हो। अलग अलग हम ध्रुव के वासी, जाने अनजाने में मिलकर। अलग अलग हम ध्रुव के वासी, जाने अनजाने में मिलकर, हाथ मिलाकर बिछड़ गए थे, वो बिछोह हमको घेरे है। अलग अलग हम ध्रुव के वासी, जाने अनजाने में मिलकर, हाथ मिलाकर बिछड़ गए थे, वो बिछोह हमको घेरे है। सात सुरों जैसे वो फेरे, किसी गीत में नहीं ढल सके। सात सुरों जैसे वो फेरे, किसी गीत में नहीं ढल सके। अरे क्यों ऐसी गुमसुम हो, क्यों खोई खोई मुस्काती हो। सात सुरों जैसे वो फेरे, किसी गीत में नहीं ढल सके। क्यों ऐसी गुमसुम हो, क्यों खोई खोई मुस्काती हो, कुछ मुझसी ही बौराई हो। रोज मांग भरकर कुमकुम से शायद खुद को याद दिलाती। जब कोई स्त्री मांग में कुमकुम भरती है तो उसके कई भाव होते हैं। पिया का प्यार, खुद को एक आश्वासन कि इस कुमकुम के पीछे खड़ा व्यक्ति मुझे सहारा देगा, और कभी कभी विपरीत परिस्थितियों में स्वयं को एक दिलासा कि हां मैं विवाहिता हूं। रोज मांग भरकर कुमकुम से शायद खुद को याद दिलाती, नहीं सिमट पाएगी दूरी जो आज हमारे बीच खड़ी है। यह दिलासे वाली बात है। रोज मांग भरकर कुमकुम से शायद खुद को याद दिलाती, नहीं सिमट पाएगी दूरी जो आज हमारे बीच खड़ी है। जितना पास तुम्हारे आऊं हर पल अंतर बढ़ता जाता। जितना पास तुम्हारे आऊं हर पल अंतर बढ़ता जाता। हाथ मिलाकर वापस खींचा, तुम भी कितनी घबराई हो, कुछ मुझसे ही बौराई हो। रोज मांग भरकर कुमकुम से शायद खुद को याद दिलाती, नहीं सिमट पाएगी दूरी जो आज हमारे बीच खड़ी है। जितना पास तुम्हारे आऊं हर पल अंतर बढ़ता जाता। हाथ मिलाकर वापस खींचा, तुम भी कितनी घबराई हो, कुछ मुझसे ही बौराई हो। एक उलझन के बाद एक मुक्तक देखिए।
प्रेम में विरह का एक अलग ही रूप। देखिए, मुक्तक जितना आसान लगता है, जितना सरल लिखता है, मुक्तक लिखना बहुत मुश्किल होता है। गागर में सागर समाने वाली बात होती है जब आप 4 या 8 पंक्तियों में वो सब कुछ कह देना चाहते हैं जिसको कहने के लिए पूरी गीत या पूरी कविता या पूरा गीत या पूरी रचना चाहिए, तो उसको इतना समेट पाना बहुत मुश्किल होता है। इस मुक्तक में प्रेम और विरह का एक अलग ही रूप है। ये असल में विरह नहीं है, बल्कि मिलन से पहले का विरह है। मालूम है मिलन होने वाला है, लेकिन ये उससे पहले का विरह है, एक स्वप्न जनित विरह। छोटा सा है, ध्यान से सुनिए। 2 छंद हैं सिर्फ। आभास सुनहरे स्वप्नों के अक्सर मेरे नयन सजाते। आभास सुनहरे स्वप्नों के अक्सर मेरे नयन सजाते, आतुर मन के भाव अचंभित बन मयूर नवनर्तन करते। आभास सुनहरे सपनों के अक्सर मेरे नयन सजाते, आतुर मन के भाव अचंभित बन मयूर नवनर्तन करते। नयन मूंद लेता तब अपने अनुभूति पा चंदन वन की। नयन मूंद लेता तब अपने अनुभूति पा चंदन मन की। मैं फिर बनकर कस्तूरी मृग खोज रजाता कस्तूरी की। नयन मूंद लेता तब अपने अनुभूति पा चंदन वन की। मैं फिर बनकर कस्तूरी मृग खोज रचाता कस्तूरी की। और जब वो कस्तूरी मिल जाती है तो फिर मिलन की रात आती है। शुक्रिया सोनिया जी, आपका कमाल देख के मन प्रसन्न हो गया। धन्यवाद नरोत्तम जी, सदानंद जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जिस कस्तूरी की खोज में मन बावरा होकर घूम रहा है, जब वो कस्तूरी मिल जाती है और मिलन की रात आती है, तब आंखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। एक एक शब्द पे ध्यान दीजिएगा। आंखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। तुम डार डार मैं पात पात, मौसम हरियाला होश कहां। मिलन की रात का जिक्र है। श्वासों को मूंदे बात करें, आंखों को मूंदे बात करें, श्वासों से खेलें खेल नया। तुम डार डार में पात पात, मौसम हरियाला होश कहां। चूनर की चुहल पड़ी भारी, चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। गिरकर उठते उठकर गिरते, ये पाप पुण्य के भेद परे। चूनर की चुहल पड़ी भारी, धड़कन के भेद खुले बिखरे। गिरकर उठते उठकर गिरते, ये पाप पुण्य के भेद परे। एक नया खेल ये स्पर्शों का, एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। आंखों ने यौवन बहा दिया, हम बिन पानी के डूब गए। एक नया खेल ये स्पर्शों का, हम जीत जीत कर हार गए। आंखों ने यौवन बहा दिया, हम बिन पानी के डूब गए। अधरों के ये कोमल कपाट, अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। कल्पना कीजिए, अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। अरे कहां अभी कुछ मांगा था। खूबसूरती देखिए, अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। अरे कहां अभी कुछ मांगा था, तुम बिन मांगे सब सौंप गए। कहां अभी कुछ मांगा था, तुम बिन मांगे सब सौंप गए। पर आज सुबह के आते ही, ये सारी बातें बीती रात की थी। अधरों के ये कोमल कपाट, कुछ बंद बंद कुछ खुले खुले। पर कभी अभी कहां कुछ मांगा था, तुम बिन मांगे सब सौंप गए। पर आज सुबह के आते ही, हम इतराए तुम लजा गए। पर आज
सुबह के आते ही हम इतराए, तुम लजा गए, हम सब कुछ पाकर खाली से, हम सब कुछ पाकर खाली से, तुम सब कुछ खोकर निखर गए। पर आज सुबह के आते ही हम इतराए, तुम लजा गए, हम सब कुछ पाकर खाली से, तुम सब कुछ खोकर निखर गए। यह है श्रृंगार की खासियत। अपनी अंतिम रचना पेश करने से पहले शायद मेरे पास कुछ वक्त है, मैं कोशिश करता हूं एक और रचना ढूंढने का अच्छी सी। एक बहुत सुंदर गीत था मेरा, गीत तो नहीं कहूंगा इसे, काव्य गीत कह सकता हूं। यह भी मिलन की रात पर ही आधारित है। रस टपकाता चेहरा तेरा, रस टपकाता चेहरा, उस पर बिल्लौरी आंखों के प्याले। रस टपकाता चेहरा, उस पर बिल्लौरी आंखों के प्याले। अरे कितनी मदिरा पीऊं और छोड़ दूं कितनी, कितनी मदिरा पीऊं और छोड़ दूं कितनी, यही सोचता रहा रात भर। कितना, क्या मानसिक उहापोह है। रस टपकाता चेहरा, उस पर बिल्लौरी आंखों के प्याले, कितनी मदिरा पीऊं और छोड़ दूं कितनी, यही सोचता रहा रात भर, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। यही सोचता रहा रात भर, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी, रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी। कितनी मदिरा पीऊं और छोड़ दूं कितनी, यही सोचता रहा रात भर, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। रही अधूरी आस, रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी। केसर क्यारी की पहली कली खिली, केसर क्यारी की पहली कली खिली, घटा सांवली सिंदूरी होकर शर्माई। केसर क्यारी की पहली कली खिली, घटा सांवली सिंदूरी होकर शर्माई। और क्षितिज पर डोली से आ उतरी, और क्षितिज पर डोली से आ उतरी, पहली चंद्र किरण सकुचाई। और क्षितिज पर डोली से आ उतरी, पहली चंद्र किरण सकुचाई। मैं शर्मीलेपन को आंखों से रहा चूमता, नजाकत देखिए, मैं शर्मीलेपन को आंखों से रहा चूमता, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। मैं शर्मीलेपन को आंखों से रहा चूमता, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी, रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी। दिन के जागे स्वप्नों से, जिसे हम दिवा स्वप्न कहते हैं, लेकिन जब वो खुद जागते हैं तो दिन के जागे स्वप्नों से धधक रहे थे होंठ तुम्हारे। दिन के जागे स्वप्नों से धधक रहे थे होंठ तुम्हारे, मचले जाते थे कांधों पर अरमानों के जाल घनेरे। दिन के जाग रहे स्वप्नों से मचल रहे थे होंठ तुम्हारे, मचले जाते थे कांधों पर अरमानों के जाल घनेरे। नया सुहागन रंग तेरे चेहरे से अब टपका पड़ता था। ये दुल्हन का रस भरा चेहरा है। नया सुहाना रंग, नया सुहागन रंग तेरे चेहरे से अब टपका पड़ता था। अरे मैं रंगों से अपने मन को रहा सजाता। मतलब तेरी खूबसूरती से, सौंदर्य से मैं इतना अभिभूत हो गया कि बस वहीं अटका रहा। दिन के जागे स्वप्नों से धड़क रहे थे होंठ तुम्हारे, मचले जाते थे कांधों पर अरमानों के जाल घनेरे। नया सुहागन रंग तेरे चेहरे से अब टपका पड़ता था। मैं रंगों से अपने मन को रहा सजाता, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। मैं रंगों से अपने मन को रहा सजाता, और क्षणों में निकल गई सावन की रात। रही अभागी आस अधूरी प्यास अधूरी। प्रणय धार में खूब बहा पर प्यास न खोई, कभी दिल भरता है क्या?
प्रणय धार में खूब बहा पर प्यास न खोई। अरे बरसों तक मैं रहा तरसता पर आस न खोई। कब से आशा थी लेकिन कभी उस आशा को छूटने नहीं दिया हाथ से, और अब जब तुम मिल गई हो तो बस देखता ही रह गया। प्रणय धार में खूब बहा पर प्यास न खोई, बरसों तक मैं रहा तरसता पर आस न खोई। तितली के पंखों सी रात उमंगों की भी आई। जी, तितली के पंखों सी रात उमंगों की भी आई, पर जब तक कर पाऊं उसका विश्वास, पर जब तक कर पाऊं उसका विश्वास, कुछ पल में ही निकल गई सावन की रात। दुर्भाग्य, तितली के पंखों सी रात उमंगों की भी आई, पर जब तक कर पाऊं उसका विश्वास, कुछ पल में ही निकल गई सावन की रात। रही अभागी, आस अधूरी, प्यास अधूरी। एक आज सुबह ही मैंने एक गीत लिखा है, लेकिन इस गीत का मजा तब है जब कोई इसे गाए। खाली पंक्तियां निर्जीव होती हैं, शरीर होता है। उस पंक्तियों में आत्मा तब आती है जब कोई उसे गाता है। ये गीत को ऐसा ही है, लेकिन मजबूरी है, अपनी आवाज में सुनाऊंगा आपको, सिर्फ पढ़ के सुनाऊंगा। अटरिया पे आओ पिहरवा हमारे, एक गांव की दुल्हन है, वियोगी है, अकेली रहती है और गांव का वातावरण है। अटरिया पे आओ पिहरवा हमारे, नजर फेर जाओ पिहरवा हमारे। डॉक्टर दमयंती शर्मा जी जुड़ गई हैं, धन्यवाद। अटरिया पे आओ पिहरवा हमारे, नजर फेर जाओ पिहरवा हमारे। अरे चांदनी जलाए चांद छेड़ जाए, उस बिचारी को कौन छोड़ता है। चांदनी जलाए चांद छेड़ जाए, इन्हें डांट जाओ पिहरवा हमारे। शिकायत है, चांदनी जलाए चांद छेड़ जाए, इन्हें डांट जाओ पिहरवा हमारे। अरे हमें फूल समझें तितलियां जलाएं सताएं। उस बिचारी अकेली को पूरे गांव में कोई भी चैन से जीने नहीं देता। चांदनी जलाए चांद छेड़ जाए, इन्हें डांट जाओ पिहरवा हमारे। हमें फूल समझें तितलियां सताएं, हमें फूल समझें तितलियां सताएं, उन्हें तुम उड़ाओ पिहरवा हमारे, उन्हें तुम उड़ाओ पिहरवा हमारे। चंपा चमेली ये रातों की रानी, चंपा चमेली ये रातों की रानी, हमें तुम सजाओ पिहरवा हमारे। इन गजरों से, वेणियों से, फूलों से मुझे क्या लेना। चंपा चमेली ये रातों की रानी, हमें तुम सजाओ पिहरवा हमारे। अरे बस्ती में अपनी ही बातें चली हैं, बस्ती में अपनी ही बातें चली हैं, उन्हें तुम जिलाओ पिहरवा हमारे। उन बातों को सच कर दो। बस्ती में अपनी ही बातें चली हैं, उन्हें तुम जिलाओ पिहरवा हमारे। आखिरी छंद है, जान है इस गीत की। नथनियां हमारी बहुत जुल्म ढाए, नथनियां हमारी बहुत जुल्म ढाए, अरे इसे उतार जाओ पिहरवा हमारे। नथनियां हमारी बहुत जुल्म ढाए, इसे उतार जाओ पिहरवा हमारे। अटरिया पे आओ पिहरवा हमारे, नजर फेर जाओ पिहरवा हमारे। अब मैं अपनी आखिरी रचना की ओर आता हूं। मैं हर काव्य पाठ में, मेरा एक नियम रहा है शुरू से, मैं आखिरी रचना के रूप में एक ऐसी कविता पढ़ता हूं जहां मैं वास्तविकता से जीता हूं। कल्पना, भावना, संवेदना सब अपने अपनी जगह पर हैं, बट इस रचना में मैं बन जाता हूं और सच्चाई को देखने की कोशिश करता हूं। अपनी प्रिया से कहता हूं मैं, और ये वो प्रिया है जो मेरे स्वप्नों की नहीं है, मेरी असली जिंदगी की प्रिया है। नहीं जानता मेरे हाथ में कब तक तेरा हाथ रहेगा, नहीं जानता। धन्यवाद सोनिया जी,
आप कहती हैं आपका काव्य पाठ कमाल, आपके शब्द बहुत अनमोल हैं। नहीं जानता मेरे हाथ में कब तक तेरा हाथ रहेगा, अरे चल चलाव की इस बेला में कब तक तेरा साथ रहेगा। जीवन का कितना बड़ा दारुण सत्य है ये। नहीं जानता मेरे हाथ में कब तक तेरा हाथ रहेगा, चल चलाव की इस बेला में कब तक तेरा साथ रहेगा। मांझ मांझ कर बर्तन मेरा माना अब तक चमक रहा है। ये तन मेरा जिसका बहुत ध्यान रखा मैंने, मांझ मांझ कर बर्तन मेरा माना अब तक चमक रहा है। तली बहुत ही घिसी हुई है, कंगूरा भी टूट रहा है। मांझ मांझ कर बर्तन मेरा माना अब तक चमक रहा है। तली बहुत ही घिसी हुई है, कंगूरा भी टूट रहा है। इससे पहले तेल रिसे और ज्वाल मुझे अपना सा कर ले। तेल प्रतीक है आत्मा का और ज्वाल प्रतीक है अंतिम चिता का। इससे पहले तेल रिसे और ज्वाल मुझे अपना सा कर ले। अरे मुझसे अपना नेह घटाकर ध्यान कहीं तू और लगा ले। कब तक मुझ में रमेगी, आज हूं कल नहीं हूं। निकल इस सत्य से परिचय कर ले। इससे पहले तेल रिसे और ज्वाल मुझे अपना सा कर ले। मुझसे अपना नेह घटाकर ध्यान कहीं तू और लगा ले। समय सदा से खलनायक है, समय सदा से खलनायक है। आज मगर वो नायक लगता। आज समय मुझे नायक क्यों लग रहा है? क्योंकि समय मुझे वास्तविकता से परिचित करवा रहा है। वो समय जो हमेशा धोखे देता है, वो समय मुझे आज सच्चाई दिखा रहा है। इससे पहले तेल रिसे और ज्वाल मुझे अपना सा कर ले। मुझसे अपना नेह घटाकर ध्यान कहीं तू और लगा ले। कितना कठिन है ये बात कहना अपनी प्रिय से। समय सदा से खलनायक है, आज मगर वो नायक लगता। समय सदा से खलनायक है, आज मगर वो नायक लगता। दर्पण में अनहोनी भरकर समय रहे वो हमें जगाता। समय सदा से खलनायक है, आज मगर वो नायक लगता। दर्पण में अनहोनी भरकर समय रहे वो हमें जगाता। कुछ पल याद पुरानी जी लें, कुछ पल एक दूजे के हो लें। कुछ पल याद पुरानी जी लें, कुछ पल एक दूजे के हो लें। दो राहे से मुड़ जाना है, हम तुम ये विश्वास जगा लें। सच्चाई को मान लेना बहुत अच्छा होता है। कुछ पल याद पुरानी जी लें, कुछ पल एक दूजे के हो लें। दो राहे से मुड़ जाना है, हम तुम ये विश्वास जगा लें। बिछोह सदा निष्ठुर होता है, सनातन सत्य है ये। बिछोह सदा निष्ठुर होता है, सहने लायक उसे बना लें। हर आए हुए को जाना है, ये सीख सुनने में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन अगर हम उसे जीना चाहते हैं तो बिछोह सदा निष्ठुर होता है, सहने लायक उसे बना दें। बिन बिछोह के मेल नहीं है, एक दूजे को ये समझा लें। जब तक बिछड़ेंगे नहीं फिर मिलेंगे कैसे। बिछोह सदा निष्ठुर होता है, सहने लायक उसे बना लें। बिन बिछोह के मेल नहीं है, एक दूजे को ये समझा लें। नहीं जानता मेरे हाथ में कब तक तेरा हाथ रहेगा, चल चलाव की इस बेला में कब तक तेरा साथ रहेगा। नहीं जानता मेरे हाथ में कब तक तेरा हाथ रहेगा। बहुत कुछ और भी पढ़ना चाहता था, लेकिन वक्त की पाबंदी है, वक्त की बंदिश है, यहां मुझे रुकना ही पड़ेगा। आप सब लोग जुड़े मेरे साथ, सोनिया जी, सदानंद जी, सबके अभिप्राय मुझे लगातार मिल रहे हैं। बहुत आभारी हूं मैं आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए। खास तौर से सोनिया जी, आपका मेरा परिचय चंद्रा साहब से करवाने के लिए धन्यवाद बहुत बहुत आपको। और यत्र तत्र सर्वत्र पटल के द मैजिक मैन, रियल मैजिक मैन चंद्रा साहब का आभार मुझे ये मौका देने के लिए। मुझे पूरी उम्मीद है
पूरा विश्वास है कि मुझे यह ऐसा मौका फिर मिलेगा और फिर मैं आप लोगों के सामने अपने दिल को खोल सकूंगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभारी हूं आपका जो आपने इतनी देर मुझे सुना और मेरा हौसला बढ़ाया। सबका शुभ हो। प्रणाम, नमस्कार।